ये पक्षी मधुमक्खियों का सबसे बड़ा दुश्मन है और इसका नाम है हनी बजर्ड। ये दिखने में बिल्कुल फैल्कन की तरह लगते हैं। ये मधुमक्खियों के छत्ते में घुसकर बड़े मजे से उनके लार्वा को खाते हैं और जब मधुमक्खियां इसे डंक मारती हैं तब भी इसे कुछ असर नहीं होता, क्योंकि इनके पंखों की बनावट और इनकी बॉडी में मौजूद रिसेप्टर्स इन्हें कुछ नहीं होने देते। ऐसी अमेजिंग बातें जानने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।